बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने दराज के ऊपर एक प्लेस किया था, ऑर्डर प्लेस किया था एटोमाइज़र का और मिस्ट मेकर का। ये 785 रुपीज़ में अवेलेबल था और ओवरसीज से ये शिपमेंट आना था चाइना से। तो ये अभी पहुंच गया है। तकरीबन 8 तारीख को मैंने इसको किया था, ऑर्डर प्लेस किया था और आज 27 को ये मुझे पहुंच गया, डिलीवर हो गया। तो इसको अनबॉक्स करते हैं। देखते हैं कि इसकी क्या क्वालिटी है। काफ़ी अच्छे तरीके से इसको सिक्योर किया हुआ है इन्होंने। फोम है और शॉपर है, बॉक्स में मौजूद है।